क्या आपको पता है दुनिया की सबसे मुश्किल हैबिट को शुरू करने में सिर्फ 120 सेकंड्स लगते हैं। अगर आपने ये 2 मिनट का रूल समझ लिया तो लेजीनेस आपके आसपास भी नहीं भटकेंगी। हम गलती क्या करते हैं, पहले ही दिन 1 घंटे की वर्कआउट या 50 पेजेस पढ़ने का प्लान बनाते हैं। रिजल्ट, माइंड थक जाता है और हम क्विट कर देते हैं। जेम्स क्लियर कहते हैं, किसी भी नई हैबिट को इतना छोटा कर दो कि वो 2 मिनट से कम में हो जाए। 30 मिनट रनिंग नहीं, सिर्फ रनिंग शूज पहना। 1 घंटा मेडिटेशन नहीं, सिर्फ 2 मिनट आंखें बंद करके बैठना। पूरा चैप्टर नहीं, सिर्फ 1 पैराग्राफ पढ़ना। इसका गोल एक्सरसाइज या पढ़ाई खत्म करना नहीं है, बल्कि शो अप करने की हैबिट डालना है। जब तक आप शुरुआत, एंट्री पॉइंट मास्टर नहीं करोगे, तब तक आप परफेक्शन तक नहीं पहुंच सकते। तो आज से आप कौन सी नई हैबिट 2 मिनट के लिए शुरू कर रहे हो, कमेंट में बताओ। और ऐसी ही ग्रोथ टिप्स के लिए फॉलो, सब्सक्राइब जरूर